नमस्कार दोस्तों, आज मैं अपने वीडियो के जरिए बताने जा रही हूँ हर तरह की खांसी को इस तरह से करें दूर। प्यारे दोस्तों, बलगम खांसी या सूखी खांसी दोनों में ही असहजता होती है। खांसी से बलगम गले में आ जाता है या गले की नसें सूखी हो जाती हैं, जिसके कारण बहुत ज़्यादा खांसी की परेशानी हमें होती है। खांसी होने पर बॉडी को सांस लेने में कठिनाई होती है। वह आप गले से बलगम को साफ करने का प्रयास करते हैं, परंतु फिर भी आप विफल हो जाते हैं। आइए जानते हैं किन लक्षणों से होती है खांसी। लक्षण: श्वसन तंत्र का संक्रमण, साइनसाइटिस, निमोनिया, धूल पराग इत्यादि से एलर्जी, कफ, गले में सूखापन, थकान महसूस होना, चिड़चिड़ापन होना, कमजोर इम्यून सिस्टम आदि। खांसी का उपचार दवाइयों से ज़्यादा अच्छे से आप घरेलू नुस्खे से कर सकते हैं। आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे ही घरेलू नुस्खे जिनके इलाज से आप खांसी की पीड़ा से मुक्ति पाएंगे। तुलसी के पत्तों को पानी में उबाल लें। रात को सोने से पहले 1 गिलास गर्म पानी में आप तुलसी के पत्ते को पीस लें और उसे उबाल लें और उसमें थोड़ी सी चीनी स्वाद अनुसार डाल लें। इसको आप हल्का गुनगुना करके पी लें। इससे आपको खांसी में बहुत ही आराम मिलेगा। आप चाहे तो तुलसी के पत्ते को चाय में बनाते समय डाल सकते हैं और उसे उबालकर आप चाय को पिएंगे तो भी आपको काफ़ी राहत प्राप्त होगी। 1 चम्मच हल्दी को अजवाइन के साथ मिलाकर उबाल ले। आप इसमें पानी की मात्रा 1 गिलास रखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। इस मिले हुए पानी को तब तक उबालते रहे जब तक कि पानी आधा ना रह जाए। फिर इसमें थोड़ा सा शहद मिला ले अपने स्वाद अनुसार। इस मिले हुए पानी को आप दिन में 3 से 4 बार सेवन करें, आपको जल्दी आराम मिलेगा। अदरक को पीसकर उसका रस एक कटोरी में निकाल लें, वह उसमें 1 चम्मच शहद मिला लें और हल्का सा काला नमक भी डाल लें। इसे आप अच्छी तरीके से मिला करके धीरे धीरे करके चाट लें। अगर आप चाहें तो अदरक को पानी में डालकर उबाल सकते हैं और उसमें नमक और शहद भी मिलाकर उसे हल्का गुनगुना करके पी सकते हैं। इस विधि को दिन में आप 3 से 4 बार करेंगे तो आपको काफ़ी लाभ प्राप्त होगा। 1 चम्मच नींबू के रस में 1 चम्मच शहद मिला लें और इसे आप दिन में 3 से 4 बार प्रयोग में लाएं। इससे गले की खराश से आपको मुक्ति प्राप्त होगी। उम्मीद करती हूँ कि आप इन प्रयोगों को आजमा करके अपनी पीड़ा से मुक्ति पाएंगे और हमेशा स्वस्थ रहेंगे। प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।